अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, ये हमारे पास मोबाइल है Y91 सी। इसमें बैक कैमरे का मसला और अक्सर मोबाइल में आता है अनदर कैमरा कैन नॉट स्विच। आज हम आपको बताएंगे कि मसला कहाँ से आता है। बैक साइड पे इसके बोर्ड से हम निकालेंगे। बैक कैमरे की बिल्कुल बैक साइड पे यहाँ पे एक पतरी लगी होती है। यहाँ पर ये पतरी लगी हुई होती है। यहाँ पर ये इस कैपेसिटर के ऊपर ये जो लगे हुए हैं रेजिस्टेंस वगैरह, इन दो में से एक रेजिस्टेंस शार्ट होती है, जिसकी वजह से ये मसला आता है। अभी हम चेक करेंगे इनमें से कौन सी रेजिस्टेंस शार्ट है, उसको रिमूव कर देंगे तो हमारा ये मसला हल हो जाएगा। ये देखें, ये एक रेजिस्टेंस की शार्ट है, हम इसको रिमूव कर देंगे जिसके बाद हमारा ये मसला हल हो जाएगा। ये उस सब रेजिस्टेंस को रिमूव कर रहे हैं हम लोग। ये रिमूव हो गई है। अब हम इसको चला के देखेंगे कि हमारा ये मसला हल हुआ कि नहीं हुआ। ये देखें, ये हमारा मसला हल हो गया। बैक कैमरा इसका ओके हो गया। ये मसला तकरीबन 90% यहीं से आता है। हमारे कुछ रिपेयरिंग वाले भाई समझते हैं कि शायद ये कैमरे का मसला, मगर ऐसा नहीं होता। ये मसला यहीं से आता है।